अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डॉक्टर सैफ। उम्मीद करता हूं कि मेरे सभी दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ कफ सिरप शेयर करने वाले हैं। तकरीबन 25 कफ सिरप आपके साथ शेयर करेंगे। 25 सिरप आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह ताला। सब अच्छी कंपनी के और मल्टीनेशनल कंपनी के ही होंगे। इसका मुकम्मल इस तरह का इस्तेमाल और इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आपके माइंड में जहन में किसी मेडिसिन के मतलब कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, या किसी बीमारी के मतलब क्यों ना हो, हर किस्म की इन्फॉर्मेशन आपको इंशाल्लाह ताला बीमारी के मतलब इस चैनल पर मिलती रहेगी। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कफ सिरप के बारे में। लाल शरबत। लाल शरबत बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये कफ सिरप है। बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही मुफीद और ज़बरदस्त है, और आम तौर पर आम मेडिकल स्टोर से ये मिलता भी नहीं है। फार्मेसी से या अच्छे मेडिकल स्टोर से आप हासिल कर सकते हैं। लाल शरबत बहुत ही अच्छा, बच्चों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और बड़ों में भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर जायके की बात करें तो ये मीठा सिरप है। बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है और खुश्क खांसी के लिए भी मुफीद है। इसकी जो डोज के बारे में बात करते हैं तो 2 चम्मच सुबह, 2 दोपहर को, 2 शाम को आपने चाय वाले चम्मच इस्तेमाल करने होते हैं। 3 टाइम आपने सिरप इस्तेमाल करना होता है। सिर्फ हम सिरप के बारे में ही बात करते हैं। अगर आप इसके साथ कोई मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहते हैं, कोई एंटीबायोटिक इंजेक्शन वगैरह भी लगवाना चाहते हैं तो आप लगवा सकते हैं। उसके लिए अलग से वीडियो हम बना देंगे। और अगर आप इसके कोई भी कप सिरप ले लें, उसके साथ आप मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसमें इशू वाली बात नहीं है, करनी भी चाहिए साथ मेडिसिन इस्तेमाल। लाल शरबत पहले नंबर पर आ गया। दूसरे नंबर पर सिरप की बात करते हैं तो दूध स्या कृषि का अच्छी कंपनी का ये सिरप है। दूध स्या जो सिरप होता है, दूध स्या शरबत बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप होता है। गले के इन्फेक्शन के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है और उसके साथ खांसी वगैरह होती है उसको भी कवर करने के लिए मुफीद है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं हाइड्रालिन सिरप के बारे में। हाइड्रालिन जो सिरप होता है ये कफ सिरप है और बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है, और खुश्क खांसी के लिए भी इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। ज़बरदस्त और अच्छा सिरप है। मल्टीनेशनल कंपनी का ये सिरप है वो। और इसकी जो डोज के बारे में बात करते हैं तो सुबह दोपहर शाम 3 टाइम इस्तेमाल करवाया जाता है। और उसके बाद आ जाता है सिरप रोनाकाल। रोनाकाल जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है। मल्टीनेशनल कंपनी का ये सिरप है। खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बलगम वाली खांसी के लिए भी मुफीद है। इसकी जो डोज के बारे में बात करते हैं तो 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम 3 टाइम आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रोनोकाल जो सिरप होता है इसकी जो डोज है वो 3 टाइम ही इस्तेमाल होती है। और इसके साथ अगर आप और कोई मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। अगर आपके माइंड में जहन में किसी मेडिसिन के मतलब या किसी बीमारी के मतलब कोई क्वेश्चन होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। उसके बाद सिरप एसी फाइल जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है। बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। छोटे बच्चों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और बड़ों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों में 3 टाइम इस्तेमाल किया जाता है, 1-1 चम्मच, और बड़ों में इसका जो डोज होती है वो 2-2 चम्मच इस्तेमाल किया जाती है। बलगम वाली खांसी के लिए भी ये मुफीद है, और उसके बाद आम खांसी के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जिनको बार बार खांसी आती है वो भी एसी फाइल सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद सिरप आ जाता है कसूम सिरप, और कसूम ई सिरप भी होता है। ये दोनों ही अच्छे सिरप है। जिनको सांस का प्रॉब्लम है, चेस्ट इन्फेक्शन है, सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, ख़ासतौर पर बुज़ुर्गों को में ये मसला बहुत ज़्यादा होता है। जिनको अस्थमा होता है, दमे की शिकायत होती है, उनमें भी इसका मसला बहुत ज़्यादा होता है। उनके लिए ये सिरप बहुत ही मुफीद, कसूम और कसूम ई दोनों ही सिरप बेस्ट है। इसकी जो डोज होती है वो 2-2 चम्मच दिन में 3 टाइम इस्तेमाल किया जाता है, और उसके बाद नीम गर्म पानी में डालकर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद सिरप आ जाता है मिकोनेल जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का यह सिरप है। काफ सिरप है। सांस वाले मरीजों में भी इस्तेमाल किया जाता है, बच्चों में इसका ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप इसको बच्चों में इस्तेमाल करते हैं तो इसके साथ और कोई एंटीबायोटिक सिरप भी इस्तेमाल किया जाए तो इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का होता है। और बड़ों में भी इसका इस्तेमाल होता है। जिनको सांस का प्रॉब्लम है, अस्थमा है, दमे की शिकायत है, उनके लिए ये मुफीद सिरप है। उसके बाद आ जाता है रोनडेक सिरप जो होता है कफ सिरप है। सांस वाले मरीजों में, बलगम वाले मरीजों में जिनको खांसी बार बार आती है उनके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। कफ सिरप है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है।
उसके बाद सिरप का आ जाता है सैरोलिन। सैरोलिन जो सिरप होता है आप गिनते जाएँ, इंशाअल्लाह ताला आपको 25 से 30 सिरप आपके सामने शेयर करेंगे। सैरोलिन जो सिरप होता है ये कफ सिरप है, बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का सिरप है। जिनके सांस लेने में दुश्वारी है, सांस वाली नाली में बलगम वगैरह रुक जाती है, सांस लेने में दुश्वारी होती है, उनमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। बड़ों में इसका ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और उसके बाद बच्चों में भी आप इस्तेमाल करवा सकते हैं जिनको सांस लेने में दुश्वारी है, सांस लेने का इशू आ रहा है, बलगम वगैरह है, जहाँ आस्थमा है, उन मरीज़ों में इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। कुरैक्स डी बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है, कफ सिरप है। इनमें थोड़ा सा कड़वा होता है और हर मेडिकल स्टोर से ये मिलता भी नहीं है आजकल। कुरैक्स डी जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप होता है। बलगम वाली खांसी को ये दूर से लेता है आप, इसका बहुत ही अच्छा और टॉप क्लास रिजल्ट है। कुरैक्स डी बड़ों में इस्तेमाल करवाया जाता है, छोटों में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसकी डबल पैकिंग आपको मिल जाएगी, 60 ml में भी मिल जाएगा, 120 ml में भी आपको मिल जाएगा। कुरैक्स डी सिर्फ आप अकेला भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिनको बलगम वाली खांसी है, छाती में इन्फेक्शन वगैरह है, तो सांस लेने में दुश्वारी है, सांस वाली नाली जो है उसमें जलन वगैरह हो रही है, तो वो इस्तेमाल कर सकते हैं। कुरैक्स डी बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का सिरप है। उसके बाद बात कर लेते हैं बिनाड्राइल सिरप का। बिनाड्राइल जो सिरप होता है, कफ सिरप है, बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का। कोई भी सिरप हल्की कंपनी का हम शेयर नहीं कर रहे, आप जो भी सिरप आपके साथ शेयर कर रहे हैं मल्टीनेशनल अच्छी कंपनी का ही शेयर करेंगे। और हमारे चैनल पर कितनी भी मेडिसिन आपके साथ शेयर की जाती है सब टॉप क्लास और अच्छी कंपनी की ही होती है। लोकल कंपनी को हम नहीं इस्तेमाल करवाते, ना ही शेयर करते हैं। और अच्छा सिरप है जी। इसकी जो डोज के बारे में बात करते हैं तो इसकी जो डोज होती है वो 2-2 चम्मच 3 टाइम इस्तेमाल की जाती है। बिनाड्राइल सिरप अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है। और उसके बाद बात कर लेते हैं कफ सेल्स जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त सिरप है, कफ सिरप है, खांसी के लिए इस्तेमाल करवाया जाता है। इसके जो डोज के बारे में बात करें तो 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम 3 टाइम इस्तेमाल करवाया जाता है। बच्चों में अगर इसकी डोज के बारे में बात करते हैं तो 1-1 चम्मच इस्तेमाल करवाया जाता है और इसको आप नीम गर्म पानी में भी डालकर इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके साथ अगर आप कोई इंजेक्शन वगैरह या कोई टेबलेट वगैरह कोई मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। उसके बाद सिरप आ जाता है सैनकोज जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है, कफ सिरप है, बलगम वाली खांसी के लिए मुफीद है और खुश्क खांसी के लिए भी आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। बड़ों में इसका ज़्यादा इस्तेमाल करवाया जाता है, अगर आप छोटे बच्चों में भी इस्तेमाल करवाना चाहते हैं तो 2 साल से ऊपर वाले बच्चों में इस्तेमाल करवा सकते हैं। बच्चों में इसकी जो डोज होती है वो 1-1 चम्मच चाय वाला 3 टाइम इस्तेमाल करवाया जाता है और बड़ों में 2-2 चम्मच 3 टाइम इस्तेमाल करवाया जाता है। बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सैनकोज सिरप है, बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त सिरप है। उसके बाद सिरप का लेते हैं कैमिनोल ई के बारे में। कैमिनोल ई जो सिरप होता है अच्छा सिरप है। कैमिनोल सादा भी होता है, कैमिनोल ई भी होता है। कैमिनोल जो सिरप होता है बलगम वाली खांसी के लिए खासतौर पर इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। उसमें हल्की सी गनुदगी वगैरह भी होती है। इसको पीने के बाद ज़्यादातर सफ़र नहीं करना चाहिए, ड्राइविंग वगैरह वैसे आप सफ़र कर सकते हैं, ड्राइविंग नहीं की जाती। बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त सिरप है बलगम वाली खांसी के लिए और सांस वाले मरीज़ों के लिए बहुत ही मुफीद है। और इसको आम रूटीन में जिनको खुश्क खांसी है, बार बार खांसी आती रहती है और बहुत से सिरप इस्तेमाल कर चुके हैं लेकिन कवर नहीं हो रही होती, तो उनके लिए भी इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। कोफ्रेब जो सिरप होता है ये बड़े बच्चों में इस्तेमाल करवाया जाता है, छोटे बच्चों में भी इस्तेमाल करवाया जाता है और बड़ों में भी इस्तेमाल करवाया जाता है। ये कफ सिरप है, खांसी के लिए इस्तेमाल करवाया है। जिन बच्चों को सांस लेने में दुश्वारी हो रही है उनके लिए मुफीद है। बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है। बड़ों में इसके जो डोज होती है वो 2-2 चम्मच चाय वाले इस्तेमाल करवाए जाते हैं और इसके साथ और कोई भी आप मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। उसके बाद बात कर लेते हैं वेंटोलिन सिरप के बारे में। वेंटोलिन जो सिरप होता है ये सादा भी होता है, एक्सपेक्टोरेंट भी होता है। जो सादा होता है ये सांस वाले मरीजों में इस्तेमाल करवाया जाता है जिनको सांस लेने में दुश्वारी होती है, दमा है, आस्थमा है, बार बार सांस की जो नाली है वो फूलना शुरू हो जाती है, उन मरीजों में इसका इस्तेमाल ज़्यादातर करवाया जाता है वेंटोलिन सिरप का। और जो स्पेक्टोरेंट है ये बलगम वाले मरीजों में इस्तेमाल करवाया जाता है जिनको खांसी में बलगम वगैरह बन जाती है, रेशा वगैरह बन जाती है, उनमें इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। उसके बाद सिरप का बात कर लेते हैं टैक्सीलेक्स जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है। इसको बच्चों में भी इस्तेमाल करवाया जाता है, बड़ों में भी इस्तेमाल करवाया जाता है। इसकी जो डोज होती है वो 2-2 चम्मच होती है। बलगम वाले
मरीज़ों के लिए भी इसका इस्तेमाल करवाया जाता है, खुश्क खांसी के लिए भी इस्तेमाल करवाया जाता है। मतलब ऑल राउंडर आप इसको कह सकते हैं। खुश्क खांसी, हर किस्म की खांसी के लिए आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। एक्टिफीड डीएम सिरप, एक्टिफीड जो डीएम सिरप है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त का ये सिरप है, कफ सिरप है। बलगम वाली खांसी के लिए मुफीद है, खुश्क खांसी के लिए भी मुफीद है। हर किस्म की खांसी के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी कंपनी का ये सिरप है। और उसके साथ अगर आप बच्चों में इस्तेमाल करवा रहे हैं तो उसके साथ एंटीबायोटिक कोई भी सिरप अच्छी कंपनी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो इसका रिजल्ट मिलेगा। बड़ों के लिए इस्तेमाल जो इसकी जो डोज होती है वो 2-2 चम्मच 3 टाइम होती है। बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं ब्रिटनल सिरप के बारे में। ब्रिटनल सिरप जो होता है कफ सिरप है, बच्चों में इसका इस्तेमाल ज़्यादा होता है और बड़ों में भी इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। खुश्क खांसी के लिए, सांस वाले मरीज़ों के लिए, दमे के लिए इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। छोटे बच्चों में भी इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं, बड़ों में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। कम से कम हमने आपके साथ 25 से 30 सिर्फ आपके साथ शेयर किए हैं। और उसके बाद सिर्फ आ जाता है मैक्सर। मैक्सर जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त किस्म का ये सिरप है। छोटे बच्चों में भी इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं, बड़ों में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त सिरप है। टेक्सकोल सिरप भी होता है, टेक्सकोल सादा भी मिल जाएगा, टेक्सकोल ई भी होता है। दोनों ही अच्छे ये सिरप है। बच्चों में भी इस्तेमाल करवाया जाता है, बड़ों में भी इस्तेमाल करवाया सकते हैं। उसके बाद सिरप आ जाता है टोरैक्स। टोरैक्स जो सिरप होता है बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त सिरप है। ये छोटे बच्चों में इस्तेमाल करवाया जाता है, ज़्यादातर बड़ों में कम ही इस्तेमाल करवाया जाता है। इसकी जो डोज के बारे में बात करते हैं 1.5 से 2 चम्मच छोटे बच्चों में इस्तेमाल करवाया जाता है। और उसके साथ इसके साथ कोई भी एंटीबायोटिक सिरप इस्तेमाल करवाया जाता है। हमने बहुत से सिरप आपके साथ शेयर किए हैं, सब अच्छी कंपनी का ही सिरप है। तकरीबन तमाम कफ सिरप आपके साथ हमने शेयर कर दिए हैं और बहुत ही अच्छे इनके रिज़ल्ट है। अगर आपके कोई भी और कोई वीडियो चाहिए किसी मेडिसिन के मतलब तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। अगर आपके जहन में कोई मेडिसिन के मतलब या किसी बीमारी के मतलब कोई क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह ताला हम आपको आपके कमेंट्स का जवाब बहुत जल्द इंशाल्लाह देंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।